السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله today we will begin the 21st session of Golden Stories of Umar ibn al-Khattab رضي الله عنه. We are on page number 181. Afshan and Shabana, am I clear? وعليكم السلام. السلام ورحمة الله وبركاته. جي جي. Do you want to wait for another 3 minutes and then start or just start? कुछ डिस्कशन करना है या कुछ क्वेश्चन है तो यू कैन आस्क. जी ओके. सो फार सो गुड. सारा क्लैरिटी है? यस माशाल्लाह. Yesterday's lecture of yours was not that in YouTube, so I was just waiting. Yesterday's was what? Upload nahi hua? Nahi na. Let me go back. Group mein share kiya tha kya? Nahi share kiya. Nahi, actually abhi na main wo link share nahi kar rahi hu because aap logon ko pata hai na ki YouTube mein I will upload it so you can directly go there and check it. I'm not getting time to copy and come back. I'm little occupied with the DDOI thing na. To aap log yani One second. आप लोग जो है वो directly you can go to the YouTube and check it because होते के साथ ही मैं कर रही हूँ. But I think she's saying it is not uploaded. I'm worried now. Let me check. No, no. Actually, I was just waiting for your WhatsApp. I mean, you sent a message in WhatsApp, no? So I was just waiting for that. But so I had not gone to YouTube and you went there, na? No, no. I had not gone to YouTube and check. I was just waiting for the WhatsApp message that did not come, so I thought maybe it's not been shared yet. No. I have already uploaded. I have already uploaded. Let me copy it for you if you want the link because. Okay. JazakAllah khair. Oh yeah, inshallah, no problem. I will send it. Group में डाल देती हूँ ताकि कल का आपको मिल जाए. Alhamdulillah. Okay. आ गया है अभी हाँ. Session 20. वैसे वो उसमें आप ना जाके YouTube पर सब्सक्राइब कर लो तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा व्हेनेवर द वीडियो इज अपलोडेड ना उसमें आपको आ जाएगा. सो दैट इज इजियर टू फॉलो. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आई ट्राई माय लेवल बेस्ट टू इमीडिएटली अपलोडेड. ठीक है आ गया है अभी उसमें. अभी आई विल फॉरवर्ड इट टू ऑल because all these things also take at least some time in this thing na to wo thoda sa yes yes right 100% right is wajah se maine bola ki usme hai kyunki initially logon ko nahi pata tha ye wo to I used to copy link and post here and there apne jo related groups hain but abhi subhanallah everybody is aware subhanallah now you can see my hands are full now wait for a while kidhar hai sabar sabar alhamdulillah वैसे देखा जाए तो जैसे जैसे हम लोग ये स्टोरीज में जा रहे हैं वी आर सीइंग इट ना लाइक माशाल्लाह इतनी सारी इम्पोर्टेंट चीज़ें थी और हम लोग यहाँ वहाँ पे बुक्स में जा रहे थे एंड व्हेन वी एक्चुअली लर्न एंड स्टडी अबाउट दीज एमिनेंट पर्सनालिटीज तब हमें पता चलता है कि ये सारे जो दुनिया जहान के जो स्पीकर्स हैं मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं एंटरप्रेन्योर्स हैं फिलोसोफर्स हैं वी नो एग्जैक्टली वेयर इट इज़ कमिंग फ्रॉम नाउ. Subhanallah, so many points in regards to leading your daily life, in regards to relationships, in regards to management and how to handle a business, how to handle a staff, how to be a leader. Yani you can use this methodology, alhamdulillah, everywhere. Aap har walks of life ke andar ye istemal kar sakte hain, subhanallah. So simply hum log jo hain, hum log jo hain, wo copy ki hui duplicate versions ke piche bhaag rahe hain. And alhamdulillah, यहाँ पर हमारे पास पूरा खजाना मौजूद है बट फॉर सम रीजन वी नेवर नेवर पेड हीड टू दैट. दिस इज रियली अजीब. आई गेस वी शुड बिगिन नाउ अदरवाइज हमारा आज का जो सिलेबस है वो कंप्लीट नहीं हो पाएगा. लेट्स कंटिन्यू. जी इंशाल्लाह. या रबी शराली सदरी वैसे ली अमरी वाहलुल उक्दतम लिसानी यफकहु कौली. ऑनरिंग अब्दुल्ला बिन अब्बास विद हिज कंपनी. दिस इज ऑन पेज नंबर 181. Umar Radhiyallahu would ask Abdullah bin Abbas Radhiyallahu anhu to honor him with his company. He would have sit near him. And he, Radhiyallahu anhu, would say to him, Verily,
I saw the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam call you one day, pass his hand over your head and say, O Allah, bestow upon him an understanding of the religion and teach him at-tawil. That is, teach him the interpretation or the meanings of the Quran. Umar radhiyallahu anhu jo hai, wo Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ko honor karte the. Aur unki company ko yani yearn karte the. He used to seek his company. और उनके आसपास बैठते थे और फिर उनको याद भी दिलाते थे कि मैंने देखा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार आपको अपने पास बुलाया, किसको? अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु को, और अपना हाथ उनके सर फेरा और फिर कहा, दुआ की कि अल्लाह ताला आपको जो दीन की ऐसी फहम दे, अत्तवील वाली, अत्तवील यानी टीच हिम द इंटरप्रिटेशन, इंटरप्रिटेशन अच्छी तफसीर, डिटेल वाली तफसीर ऑफ कुरान और उसकी मानी. तो ऑफ कोर्स उमर इब्न खत्ताब रदिल्लाहु अन्हु न्यू दिस कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी के लिए ये बेहतरीन दुआ की है तो वो बंदे के पास किस लेवल का इल्म होगा, किस लेवल की फहम होगी. अल हाफिज इब्न कसीर, मे अल्लाह हैव मर्सी अपॉन हिम, रिलेटेड दैट उमर रदिल्लाहु अन्हु वुड से टू अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदिल्लाहु अन्हु, व्हाट अ ब्लेस्ड इंटरप्रेटर ऑफ द कुरान यू आर ओ अब्दुल्लाह बिन अब्बास. And when Abdullah radhiyallahu anhu would go to Umar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu would say, here comes a boy who is like middle-aged men in terms of his knowledge and understanding. A boy whose tongue frequently asks good questions and whose heart is filled with wisdom and understanding. Kitni beautiful kalimat aur kitni achhi cheezein wo bata rahe hain ki hume dua karna chahiye ki hume aur hamare bachchon mein ye sifat aaye, ya rab. अल-हाफिज इब्न कसीर कहते हैं कि उमर रदिल्लाहु अन्हु जो है अब्दुल्ला बिन अब्बास रदिल्लाहु अन्हु को कहते थे कि कितने ज़बरदस्त ब्लेसड इंटरप्रेटर हो आप कुरान के, इतनी अच्छी तफसीर करते हो आप ओ अब्दुल्ला बिन अब्बास. और जब भी अब्दुल्ला रदिल्लाहु अन्हु उनके पास जाते हैं तो उमर रदिल्लाहु अन्हु उनसे कहते हैं कि ये एक लड़का आ रहा है जिसकी जो फहम है ना, नॉलेज है, वो मिडिल एज आदमी की तरह है, यानी उनकी जो एज है वो उनकी एक्सपीरियंस से काफ़ी छोटी है, उनकी जो एज है वो उनकी नॉलेज से काफ़ी छोटी है, लेकिन सुभान अल्लाह, अल्लाह अज़्ज़ा व जल ऑनर्ड द दुआ ऑफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड गेव अब्दुल्ला बिन अब्बास रदिल्लाहु अन्हु दैट फहम. अल्लाह ताला ने उनको वो अंडरस्टैंडिंग, डीपर अंडरस्टैंडिंग, तवील वाली अंडरस्टैंडिंग और वो फहम दिया था, स्पेशली इन रिगार्ड्स टू द इंटरप्रिटेशन ऑफ कुरान. तो उमर रदिल्लाहु अन्हु उनको किस तरीके से ऑनर कर रहे हैं ये कहकर कि यर इज़ अ बॉय हुज़ टंग फ्रीक्वेंटली आस्क गुड क्वेश्चन, यानी ये लड़का आ रहा है जिसकी नॉलेज जो है वो मिडिल एज आदमी की तरह की है, यानी ज़्यादा है, और ये वो लड़का है जिसकी ज़बान जो है वो बेहतरीन अच्छे क्वेश्चन पूछती है, और इनका दिल जो है वो हिकमत और अंडरस्टैंडिंग, फहम से भरा हुआ है. अब आप देखिए, यही दुआ हम लोगों को करनी है अपने लिए और अपनी औलाद के लिए. हम जो है ना सवाल करते हैं, एंड दिस इज़ व्हाट आई हैव ऑब्जर्व्ड वेरी वेरी क्लोजली एंड फ्रीक्वेंटली, कि अगर आपको किसी इंसान की नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग का पता लगाना है तो आप उसके सवाल पे गौर करें. विद हिज क्वेश्चंस यू कैन अंडरस्टैंड हिज लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग, हिज इंटेलेक्चुअल लेवल, हिज सैनिटी, हिज कॉन्शियसनेस, एवरीथिंग यू कैन अंडरस्टैंड विद द काइंड ऑफ क्वेश्चन अ पर्सन विल आस्क. तो सुभान अल्लाह, देखें वो मेंशन यहाँ पर है कि ही इज़ द वन हु विल आस्क क्वेश्चंस विच इज़ गुड एंड रेलेवेंट, ओके, एंड उनका हार्ट जो है वो किससे भरा हुआ है, हिकमत और फहम से. ब्यूटीफुल. बेस्ड ऑन द प्रीसीडिंग पेजेस इट शुड अप्लाई क्लियर टू द डियर रीडर दैट देयर एग्जिस्टेड अ हाई डिग्री ऑफ म्यूचुअल लव एंड रिस्पेक्ट बिटवीन उमर रदिल्लाहु अन्हु एंड द मेंबर्स ऑफ द प्रॉफिट्स हाउस होल्ड रदिल्लाहु अन्हु. एंड बिकॉज ऑफ Umar radhiyallahu anhu's love for the sake of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he had amazing respect and lots of love and lots of honor and lots of compassion in his heart for his family members too. Welcome to a close relation. Zayd bin Aslam related from his father the following account. One day Aslam radhiyallahu anhu accompanied Umar radhiyallahu anhu to the marketplace. As they were out together, a young woman met Umar radhiyallahu anhu and told him her sad situation. एक बार जैद बिन असलम रिलेट करते हैं
उनके फादर से कि एक बार असलम रदिलानु जो है वो उमर रदिलानु के साथ एक मार्केट प्लेस में गए, वो उधर साथ में थे, और एक औरत, यंग औरत उमर रदिलानु को मिली और उनको अपनी एक दुख दर्द कहानी और सिचुएशन के बारे में बताने लगी. हर हस्बैंड हैड डाइड, शी हैड यंग चिल्ड्रन एंड शी हैड वेरी लिटिल मनी टू टेक केयर ऑफ देम. उस औरत का हस्बैंड जो है फौत हो गए थे और उस औरत के छोटे बच्चे थे और बहुत थोड़ा पैसा था अपने अखराजात के लिए, उनका केयर रखने के लिए. शी सेड टू उमर रदिलानहु, माई हस्बैंड हैज़ डाइड एंड हैज़ लेफ्ट बिहाइंड स्मॉल चिल्ड्रन. बाय अल्लाह देर इज़ नो किरा. किरा मीन्स द मील दैट इज़ बिटवीन एन एनिमल्स नी एंड इट्स एंकल, बट शी ऑब्वियसली मेंट मीट इन जनरल. अब उसने कहा कि मेरा शौहर जो है वो फौत हो गया है और पीछे जो है छोटे छोटे बच्चे छोड़ गया है, वल्लाही मेरे पास किरा भी नहीं है. किरा की मानी वो होती है कि मीट एंकल और नी के बीच का जो मीट है ना उसको किरा कहते हैं. बट उसकी मानी ये थी कि शी डजंट हैव मीट इन जनरल, कि वो कुछ खाना बनाए अपने औलाद के लिए और अपने लिए. दे हैव नो एनिमल्स टू मिल्क एंड दे ओन नो प्रॉपर्टी टू फार्म. ना तो उनके पास कोई जानवर था तो दूध का भी इंतज़ाम नहीं था और कोई प्रॉपर्टी भी नहीं थी जिसपे वो फार्मिंग वगैरह कुछ करते, यानी उनके खाने के भी मुश्किल थे. And I fear that they will die as a result of the drought that has afflicted our lands. वो कहती है मुझे खौफ आता है कि शायद ये सब तबाह हो जाएंगे यानी मर जाएंगे because of the सूखा, सूखा आया हुआ था उनके ज़मीन पर. Having told Umar Radilanu her situation, she Radilan has said, I am the daughter of Khifaf bin Ima al-Ghifari. My father was present alongside with messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam at Al-Hudaybiyah. यानी उसने फिर अपनी लीनियज बताया. उसने कहा कि मैं किसकी बेटी हूँ, मैं खिफाफ बिन इमा अलगिराफी की बेटी हूँ और मेरे वालिद जो हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अलहुदैबिया में शामिल थे, साथ में थे. इवन दो उमर रदिलानु प्रॉबेबली हैड प्रेसिंग बिजनेस, ही रदिलानु स्टेड टू लिसन टू द यंग वुमन. यंग वुमन स्टोरी. व्हेन शी वाज फिनिश्ड टॉकिंग, ही रदिलानु सेड टू हर, Welcome to a close relation, indicating to her that she should wait. Umar Radilanu went to a strong camel that was tied to a nearby house. He loaded the camel with two bags that were filled with food, and he Radilanu placed between the bags spending money and clothes. He Radilanu then handed her the reins of the camel and said, "Steer this camel to wherever you have to go, for it and everything upon it are yours." Then, giving her hope for easier days to come, he Radilanu said to her, These things will not run out before Allah Azza wa Jal brings good your way. That is until Allah Azza wa Jal improves your situation. अब जैसे ही उसने अपनी पहचान बताई कि वो किसकी बेटी है और क्या सिलसिला था, उमर रदियल्लाहु अन्हु उनके पास कुछ इम्पोर्टेंट काम था, फिर भी वो इस औरत की बात सुनने के लिए रुके. और फिर क्या कर रहे थे वो, उन्होंने वेलकम टू अ क्लोज रिलेशन ऐसा एक कमेंट भी पास किया. क्यों किया? इट वॉज एन इशारा फॉर हर के वो रुके. फिर उमर रदिलानु एक जगह गए, एक घर के पास गए जहाँ पर एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग, अच्छा हेल्दी फिट कैमल बंधा हुआ था. उन्होंने उसको लोड किया, दो बैग्स भरे खाने की, खाने पीने की चीज़ें, और उसके अंदर फिर पैसा और कपड़े, यानी बेसिक नेसेसिटीज़ वाली अच्छी चीज़ें उसमें रखी, और उसकी लगाम फिर उन्होंने उस औरत के हाथ में पकड़ाई और कहा कि इसको आप ले जाओ जहाँ ले जाना चाहती हो, ये आपका है और इस पर जो लदा हुआ माल है वो भी आपका है. फिर उसको उम्मीद दी कि आसान दिन अभी आ रहे हैं और ये जो चीज़ें हैं वो ख़त्म नहीं होगी, अल्लाह ताला उससे पहले ही कुछ खैर आपकी तरफ भेजेंगे इंशाल्लाह. तो करने वाले काम क्या है? ही अंडरस्टैंड्स व्हेन टू गिव, व्हाट टू गिव, हाउ मच टू गिव, कैसे ऑनर करना, कैसे रिस्पेक्ट करना अपनी इस्तेआत के हिसाब से, जो भी. ही हैज़ अ वे टू टॉक, हिज एक्शंस आर सो परफेक्ट एंड हिज हेड इज़ ऑन हिज शोल्डर. भले कितने भी इम्पॉर्टेंट काम में बिजी हैं लेकिन ये कोई छोटा इम्पॉर्टेंट काम नहीं है. और वो कैसे चीज़ों की प्रायोरिटी को समझते थे और कैसे राइट एक्शंस लेते थे, सुभान अल्लाह, और कैसे होपफुल होते थे. मुस्लिम का काम क्या है, जब आप देखें कोई दिक्कत में, परेशानी में हो तो उसको आपने हमेशा पॉजिटिविटी देनी है, होपफुल बनाना है. मैं हमेशा ये चीज़ को रिमाइंड करती हूँ आपको, क्योंकि दिस इज़ वेयर वी लैग. अगर कोई बीमार है तो हम लोग उसको एग्जांपल देते हैं कि यही बीमारी से मेरा पहचान वाला था वो मर गया,
तो वो बेचारा जो बीमार मरीज के अंदर थोड़ी बहुत उम्मीद है वो भी आप गायब कर दें. हम हमेशा नेगेटिव बैड एग्जाम्पल्स होपलेसनेस बेचारी बेचारा कर करके रेफर करते हैं लोगों को. वी डोंट इंस्टिल पॉजिटिविटी इन पीपल. वी डोंट कनेक्ट पीपल टू अल्लाह अज़्ज़ा वजल. वी डोंट ट्राई टू हेल्प प्रैक्टिकली. सिर्फ हमारी बातें होती हैं, ओनली बातें. और हमें इस चीज़ की हिकमत ही नहीं है कि हम कहाँ अपना टाइम या कहाँ अपना माल खर्चें या कहाँ अपनी मेहनत करके किसी को एक अच्छी सलाह दें. वी आर टोटली एट लॉस इन ऑल एंगल्स. हमें इसके ऊपर गौरव फिक्र करके इसको इम्प्रूव करना होगा बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू मैनेज ऑल दिस अफेयर्स. ये हमारी रोज़मर्रा की लाइफ का एक हिस्सा है. कई बार हम देखेंगे हमारे पास सिचुएशंस आएंगी इस तरह की कि कोई मिस्कीन, कोई मोहताज, कोई ज़रूरतमंद हमसे टकराएगा. हाउ एंड वॉट डिसीजन वी टेक, वॉट स्टेप्स वी टेक टू हेल्प देम, हाउ डू वी यूज़ अवर विजडम, हाउ डू वी कनेक्ट देम टू अल्लाह अज़्ज़ा वजल, हाउ डू वी पास ऑन द पॉजिटिविटी एंड होपफुलनेस टू देम, ये सब चीज़ें हमें सोचनी पड़ेंगी. अ मैन हु विटनेस वॉट हैपन सेड, ओ लीडर ऑफ द बिलीवर्स, डिड यू नॉट गिव हर टू मच? उमर रदिलान रिप्लाइड, मे योर मदर बी बिलीव्ड ऑफ यू. बाई अल्लाह आई सॉ हर फादर एंड ब्रदर ले सीज टू अ फोर्ट्रेस फॉर क्वाइट सम टाइम, एंड देन व्हेन द टू ऑफ देम डिफीटेड दोज हु वर इनसाइड ऑफ द फोर्ट्रेस, वी बिगेन टू आस्क फ्रॉम देम आवर शेयर्स ऑफ द फाइल, दैट इज वॉर बूटी. This is a clear proof of Umar's faithfulness and loyalty towards anyone who made sacrifices or contributions to the cause of Islam. Certainly, today we need to look at ourselves and ask whether we are faithful to those who deserve our loyalty. It is certainly an important question that each one of us needs to ask himself. Since faithfulness, although an important sign of one's iman and faith, is lacking, और इवन नॉन एग्जिस्टेंट इन मोस्ट पीपल टुडे. अब जैसे ही इन्होंने ये सारी चीज़ें वो औरत को दी तो पास ही एक अनदर आदमी खड़ा था तो वो कहने लगा अमीरुल मोमिनून कि आपने कुछ ज़्यादा ही नहीं दे दिया. आप देखेंगे कि अक्सर ये भी होता है. सुभान अल्लाह, हम कभी कभार बहुत अल्हम्दुलिल्लाह बिइज़्निल्लाह गनी हो जाते हैं और जेनरसली किसी को देते हैं और फिर हमारे ही फैमिली के मेंबर या हमारे कोई फ्रेंड्स या जानने वाले या कोई तीसरा बंदा ज़रूर इस तरीके के कमेंट्स देता है कि आपने ज़्यादा दे दिया, यू हैव स्पेंट मोर. आई समटाइम्स फील दैट इफ आई एम इन दैट प्लेस ऑफ दैट थर्ड पर्सन, हमें कोई इख्तियार नहीं है किसी को नेकी करने से रोकना. अगर वो बंदा कुछ अच्छे नेकी के काम कर रहा है एंड इट इज़ विद इन द फ्रेमवर्क, यानी वो एग्जैजरेशन नहीं है उसके अंदर, तो आप नेकी से किसी को रोकने वाले कमेंट्स कभी भी ना पास करें, इस चीज़ की कोशिश करें. लेकिन अगर हम इस पोजीशन में हैं कि हमें कोई थर्ड पर्सन इस तरीके के कमेंट कर रहा है, सो बी अ फेयर जज. भले तरीके से आप जो है ना उस सिचुएशन को जज करें और करने के बाद अपने दिल में वसवस ना पैदा करें कि शायद मैंने ज़्यादा दे दिया, शायद मुझे नहीं देना चाहिए था, शायद मुझे तहकीक करनी चाहिए थी. एक बात आप जहन में रखें, आपने अपने तरफ से नेकी कर दी, अल्लाह की खातिर आपने किसी की मदद कर दी, अल्लाह की खातिर, राइट. अपनी नीयत को खालिस रखें, अपने दिल को पाक करें. ओके, आई हैव डन इट फॉर द सेक ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल. अगर वो आदमी कल को फ्रॉड कर आपके साथ चीट किया है, अपनी सिचुएशन झूठी बताई है, यस, आप अपनी इंटेलेक्चुअल हिसाब से आप चेक ज़रूर करें, तहकीक करें, एंड जब आप मुतमइन हैं तब आप उसके लिए कुछ मदद करें, माली मदद या जो जिस किसी की भी मदद इन काइंड आप करें. लेकिन करने के बाद अपने दिल में ये वसवस ना डालें कि ये सही हुआ गलत हुआ. आपने कर दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के पास गया, एक्सेप्टेड, डन, फिनिश. उसके ऊपर सोचना विचारना, फिर परेशानी, अपने दिल में फिक्र लाना और ये जो आसपास की जो कैरेक्टर्स हैं वो और आपको वसवस में डालें, आपको डाउट्स में डालें, अनसर्टेनिटी आपकी बढ़ती जाए, ऐसा काम नहीं करना. आपने कर दिया, खलास, इट्स डन, एंड अल्लाह अज़्ज़ा वजल एक्सेप्ट्स इट, प्रोवाइडेड इट इज़ ओनली डन फॉर द सेक ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल, नॉट फॉर एनी फेम, नॉट फॉर एनी रिया, नॉट फॉर एनी सुमा, नॉट टू प्लीज एनी वन फ्रॉम दिस वर्ल्ड. आपने कर दिया, नेकी कर, दरिया में डाल, दैट इज हाउ इट शुड बी. तो जब उस बंदे ने उमर रदिल्लाहु को भी ये बात कही तो व्हाट डिड ही से, ही सेड, एक्चुअली ही गॉट लिटिल अपसेट. तो जो उनके एक्सप्रेशंस होते थे ना, मे योर मदर बी बिलीव्ड ऑफ यू, यानी कि तुम्हारी मदर जो है वो तुमसे महरूम हो जाए,
फिर उन्होंने बताया कि मैंने इनके इस औरत के वालिद और भाई को देखा था, ये जो हुदैबिया की जो वॉर थी ना उस टाइम में, उन लोगों ने किस तरीके से अपना कंट्रीब्यूशन दिया था वो फाइट में, फोर्ट्रेस सीज किए थे और कैसे उन लोगों ने उसको प्रोटेक्ट करने में एंड ऑल दैट, सारा कुछ उन्होंने यानी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी तरह से कंट्रीब्यूट किया था इन दैट वॉर. फिर वो कहते हैं इन दोनों ने बड़ी बहादुरी से जो फोर्ट्रेस के अंदर थे उनको डिफीट किया, और कहते हैं हम लोग जो हैं जाकर फिर अपना शेयर जो माले गनीमत में है उसमें हम जाके अपना शेयर ले रहे हैं. अब ये एक और एक चीज़ हमें प्रूव करता है, क्या प्रूव करता है कि उमर इब्न खत्ताब माशाल्लाह वाज वेरी फेथफुल एंड लॉयल. जिस किसी ने भी जो भी कुर्बानी दी थी, जो भी कंट्रीब्यूशन किया था फॉर द कॉज ऑफ इस्लाम, उन्होंने उसको याद रखा और उसको ऑनर कर रहे हैं. वो औरत ने तकाजा किया एंड शी, जब उसने अपनी शनाख्त कराई, उमर इब्न खत्ताब रदिल्लाहु अन्हु न्यू एग्जैक्टली कि इनके महरम के साथ क्या किस्सा हुआ था, प्रूविंग दैट वो लेडी जेन्यून है. उसका हस्बैंड भी फौत हो गया, उसके डिपेंडेंट्स अभी बैठे हैं, उनके पास बेसिक नेसेसिटीज ऑफ फूड नहीं है. तो उन्होंने जो किया बेस्ड ऑन दिस तहकीक, वो औरत आई, उसने अपनी शनाख्त कराई एंड ही न्यू एग्जैक्टली हू शी वॉज. तो फिर ये आसपास के लोग जो भी उनसे कह रहे हैं इज गिविंग देम द जस्टिफिकेशन ऑल्सो. एंड ये हमें बताती है कि उमर इब्न खत्ताब वॉज सो इंटेलिजेंट, उनकी मेमोरी कितनी शार्प थी, उनका फेथफुलनेस, उनकी लॉयल्टी, कि वो उस चीज़ को आइडेंटिफाई करके उनको उसका एवज अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन तरीके से दे रहे थे, बिकॉज उस लड़की के वालिद और भाइयों ने उस तरीके की कंट्रीब्यूशन की थी अल्हम्दुलिल्लाह. इट इज़ सर्टनली एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन दैट ईच वन ऑफ अस नीड टू आस्क. हमें अपने आप से सवाल करना चाहिए कि हम क्या करते हैं, हम क्या फेथफुल हैं, हमारे अंदर उस टाइप की लॉयल्टी है कि हम लोगों के साथ इस तरीके का कॉम्पनसेशन अदा करते हैं. डू वी गिव पीपल देयर ड्यू राइट्स. क्या हम उस तरीके के ईमानदार हैं कि किसी की मेहनत का फल तो हम खा लेते हैं, लेकिन अगर उस मेहनत करने वाले के डिपेंडेंट ने हमसे किसी चीज़ का तकाजा किया तो क्या हम उनको उनका राइट देते हैं. दिस इज़ अ क्वेश्चन दैट वी हैव ईच वन ऑफ अस नीड टू आस्क. Warning: A person over how he spoke to a woman on the roadside. From the many virtues of Umar radhiyallahu anhu is the virtue that he would not miss the opportunity to invite people to righteousness and forbid them from evil. He kept a stick in his hand, which was a symbol of his caliphate. Umar radhiyallahu anhu ka ek aur ek jo khasiyat thi, wo ye thi ki wo kabhi bhi ye opportunity miss nahi karte the. लोगों को इनवाइट करने के लिए नेकी की तरफ और बुरे काम से रोकने के लिए. वो अपने हाथ में एक स्टिक उनकी होती थी, असा होता था, जो कि एक सिंबल था उनकी खिलाफत का. व्हेनेवर ही सॉ एनी मिसडीड और सिन ही वुड ट्राई टू रेक्टिफाई इट इंस्टेंटली. अगर उनके सामने कोई भी ऐसी चीज़ होती थी जो गलत होती थी, कोई गुनाह सिन किसी भी तरीके का, तो वो उसी वक्त उसको रोकते थे. Amr bin Maruf. He not only ruled over the people, but he also ruled over their hearts. वो सिर्फ लोगों के ऊपर ही उनकी हुकूमत नहीं थी, वो लोगों के दिलों के ऊपर भी राज करते थे. Let us look at an event from his virtuous life. Umar once saw a man speaking to a woman by the roadside. He began to beat him with a stick and asked the man why he was shamelessly speaking to a woman by the roadside. एक बार उमर रदिलानू ने एक आदमी को एक औरत से बात करते हुए देखा रोड साइड पे, तो उन्होंने उसको अपनी स्टिक से मारा और उसे पूछा कि बेशर्मी से तुम इस तरीके से रोड साइड पे औरत के साथ कैसे बात कर रहे हो. द मैन आंसर दैट द वुमन वॉज हिज वाइफ. उमर रदिलानू देन सेड देन वाई आर यू डिस्कसिंग योर पर्सनल मैटर्स बाई द रोड साइड एंड इंटाइसिंग द पीपल टू लिसन टू योर पर्सनल कन्वर्सेशन. वो आदमी ने कहा कि ये औरत कोई गैर नहीं है, मेरी बीवी है. फिर उमर रदिलानू ने उनसे कहा कि तुम फिर अपनी बीवी के साथ अपने पर्सनल मैटर्स रस्ते पे क्यों डिस्कस कर रहे हो, और लोग जो हैं फिर वो एंटाइस होंगे, वो बहुत अट्रैक्ट क्यूरियस होंगे आपकी बातें और आपकी पर्सनल कन्वर्सेशन सुनने के लिए. ही आंसर्ड ओ लीडर ऑफ द बिलीवर्स वी हैव जस्ट अराइव्ड इन मदीना एंड वर डिस्कसिंग वेयर वी शुड स्टे. फिर वो आदमी कहता है कि हम अभी जस्ट मदीना एंटर हुए हैं और हम दोनों डिस्कस कर रहे हैं कि हम किधर हमें ठहरना चाहिए. वैन उमर रदिल्लाहु अन्हु हर्ड हिज आंसर ही अपोलोजाइज टू द मैन.
gave him his stick and ordered him to take his revenge. फिर जैसे ही उन्होंने वो बात सुनी उस आदमी का एक्सप्लेनेशन, तो उमर अदिलानु ने उससे माफ़ी मांगी और उस आदमी को अपनी स्टिक दी और उसे ऑर्डर दिया कि अपना बदला ले. द मैन सेड आई फॉरगिव यू फॉर द सेक ऑफ अल्लाह. आदमी भी सुभान अल्लाह, आप देखिए एक से बढ़कर एक होते हैं यहाँ पर कैरेक्टर. आदमी भी कहता है कि मैंने आपको माफ़ किया अल्लाह की खातिर. हाउएवर उमर अदिलानु इंसिस्टेड दैट द मैन टेक द स्टिक एंड सीक आउट हिज रिवेंज, बट द मैन रिफ्यूज्ड एवरी टाइम. Thereby, Umar Adilanu said, your reward will be with Allah. फिर वो बार बार उसको इंसिस्ट करते रहे और उसका जवाब वही था कि मैं अल्लाह की खातिर आपको माफ़ करता हूँ. उस पर उमर अदिलानु ने उनसे कहा कि तुम्हारा अजर जो है वो अल्लाह के पास है. उमर डिड नॉट अपॉइंट एनी ऑफ हिज रिलेटिव्स एज गवर्नर्स. ओके, बिफोर वी गो दैट, यही जो किस्सा है इसके बारे में हम अगर थोड़ा डिस्कस करें, बिकॉज देर आर मैनी थिंग्स टू टॉक अबाउट. कितने सारे लेसन मिल रहे हैं इससे. एक तो एक जगह पे हम कह रहे हैं कि यस, हमें इंस्टेंटली एक्शन लेना चाहिए. क्या एक्शन लेना चाहिए कि कोई गलत हो रहा है, कोई मिसडीड हो रही है, कुछ सिनिंग हो रही है. यस, यू कैन रेक्टिफाई पीपल, बट बिफोर रेक्टिफाइंग टेक अ स्टेप एंड अंडरस्टैंड द सिचुएशन. चेक द सिचुएशन, देख लीजिए क्या है क्या नहीं बिफोर टेकिंग एक्शन. दूसरा, अगर आपसे गलती हो जाए, हैव अ हार्ट टू सीक फॉरगिवनेस. ओके, और हम लोग इसमें से जो लेसन ले सकते हैं कि अभी, यानी हाउ कैन आई से दिस, बट हम लोग शेमलेसनेस में बहुत आगे तक पहुंच गए हैं, तो हमारे लिए वो हया का मैटर ही नहीं रहा कि हम रस्ते पे किससे बात कर रहे हैं किससे नहीं कर रहे हैं. बट आप देखें शर्म पर्दा हया का लेवल कितना है इन लोगों में, कि सुभान अल्लाह रस्ते पे खड़े होके बेबाक होके बात करना. एंड इवन अगर हस्बैंड एंड वाइफ हैं और वो अगर अपने पर्सनल मैटर्स डिस्कस कर रहे हैं, इवन दैट इज़ नॉट अलाउड टू डू दैट. यानी आप अपनी पर्सनल फैमिली मैटर्स बाहर रस्ते पे डिस्कस ना करें. ओके, दूसरा ये कि अपनी इंटीमेट बातें हस्बैंड एंड वाइफ की बिल्कुल भी ना करें. औरतें जो है बड़ा लुत्फ लेती हैं इस चीज़ में. देर आर सम पीपल हु डू दैट, बड़ा शौक लेती हैं, दे इंजॉय इट, दे लाइक टू डिस्कस द इंटीमेट अफेयर्स. डोंट डू दैट, बाकायदा उसकी हदीस और मना है. ये भी अगर किसी में ऐब है तो प्लीज़ बंद कर दीजिए. आई थिंक अजान हो रही है, वी नीड टू टेक अ पॉज हियर. ओके, सो वी वर डिस्कसिंग दैट बिल्कुल मना है अपनी पर्सनल आपकी जो मामलात होंगे उसको किसी के भी साथ डिस्कस करना. और भी बहुत सारी एक इसके रिलेटेड मसले जो क्रिएट करती हैं कि औरतों को या बेटियों को बहुत शौक होता है अपनी सारी अपडेट्स देना अपनी मदर को, और मदर को बहुत शौक होता है कि वो पूरी एक एक इन्फॉर्मेशन ग्रैब करे अपनी डॉटर की लाइफ में. इफ़ यू आर अ मदर इन लॉ, यानी अगर आपकी बेटी की शादी हो चुकी है, आप उतनी हद तक इन्वॉल्व हो जितनी हद तक उसकी फैमिली ख़राब ना हो. अगर वो आपके पास सजेशंस के लिए एडवाइस के लिए आती है, आप उसकी मेंटरशिप करें, गार्डियनशिप करें, नो प्रॉब्लम. बट रोज़ का एक स्कूप उनकी लाइफ में क्या हो रहा है जानने की ज़रूरत नहीं है. एंड इफ़ यू आर अ डॉटर इन लॉ, अगर आप वो बेटी हो, तो आपको भी अपने मदर या अपने पेरेंट्स या अपने मैके वाले अपने सिस्टर्स को हर एक अपडेट्स देने की ज़रूरत नहीं है. ट्राई टू मेंटेन पीस इन योर ओन हाउस. अपने घर की बातें, अपने हस्बैंड की, आपकी आपस की जो चीज़ें हैं, अपने हद तक रखें, जहाँ तक के आप दोनों की कुछ चीज़ें बाहर ना जाएं और आप अपने शौहर की अपने ससुराल की इज्जत पामाल ना करें. यू आर नॉट डूइंग इट इंटेंशनली, बट आउट ऑफ हैबिट, आउट इन द मोमेंट ऑफ हीट हो जाता है ये. तो ये गुनाह से बचना है हमें, और अपनी फैमिलीज को इंटैक्ट रखना है. और इसका दूसरा एंगल ये भी मैं कहूँगी कि आपके पेरेंट्स हैं वो ये चाहते हैं, उनकी मेन इंटेंशन है कि उनकी बेटी खुश रहे, तो आप अगर नेगेटिविटी बताएंगे तो उनको दे विल नॉट बी वेरी हैप्पी. और उनकी वो एज नहीं है कि वो स्ट्रेस ले सकें, तो उनको पॉजिटिव बताएं, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी चीज़ें बताएं, गुड चीज़ें बताएं, एग्जैजरेशन नहीं बट बताएं, अच्छे से बताएं. दुख दर्द टेंशन परेशानियाँ, आपके हस्बैंड ने आपसे क्या कह दिया, क्योंकि आप दोनों फिर से मिल जाओगे शाम को और आप भूल जाओगे क्या बात थी, लेकिन उनके दिमाग में ये घूमेगा. और ये गम जो है ना, ये बड़ा सदमा होता है, ये बड़ा ज़्यादा स्ट्रेस देता है. उनकी एज इस ये सब चीज़ों को झेलने वाली नहीं है, तो उनके गमों को बढ़ाने के बजाय आप, और गम एंड गुनाह, आई वुड से इट इज़ बेटर फॉर यू कि आप हिकमत से काम लीजिए और अच्छी अच्छी चीज़ें उनके साथ शेयर कर कीजिए, ताकि उनको ये यकीन हो कि हमारी बेटी खुश है. और जो थोड़े बहुत चीज़ें होती हैं हर घर में होती हैं, ट्राई टू फिगर इट आउट. अपने मसले मसाइल अल्लाह के सामने पेश कीजिए, दुआ कीजिए अल्लाह से, एंड यू विल गेट अ परफेक्ट सोल्यूशन.
और अगर आप शेयर करना चाहती हैं तो यानी एक थेरेपिस्ट हो या कोई आपकी कुरानिक या इस्लामी दोस्त या टीचर हो उसके साथ आप शेयर करें ताकि आपको समझ जाए कि मसले का हल क्या है. यस शबाना प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. Shabana, I can't hear you. Shabana, you are very low volume. Yes, yes. Now, inshallah, I will talk a bit louder. Now, can you hear me, Nazreen? Actually, abhi bhi low hai. I don't know. Okay. Are you too far from the device? Sorry? Are you too far from the device? No, no. I am very close, actually. Okay. Actually, okay. Now, I'll just tell. My question was, when we are talking to our father or to our mom, and when they are asking us something about the life that is going on, what should we say, what we should not say, and how to say it, all these things are very, very difficult to manage. So whether if we are hiding something, it's as though we are telling them a lie. So it's a very delicate situation. So now and then, we fall prey to this situation. So Allah save us all. Amin, Ya Rab. I totally understand your question and इसी ही पॉइंट के ऊपर मैं एक्चुअली रोटेट कर रही थी. ये बहुत डेलिकेट क्वेश्चन है इंडीड और यहाँ पर हम लूप में अक्सर फंस जाते हैं. हमारे अंदर ये होता है कि वी हैव टू रिपोर्ट टू देम एज इट इज़, सारा कुछ उनको बताना है. अगर मैंने नहीं बताया तो शायद मैं छुपा रही हूँ, शायद मैं गुनाह कर रही हूँ. इसको मैं दो तीन डिफरेंट एंगल से हैंडल करूँगी ये क्वेश्चन को और मैं चाहूँगी कि आप लोग इस पर थोड़ा गौर करें या थोड़ा गौर करें. एक सिनेरियो ऐसा है कि सुभान अल्लाह, लड़की जो है वो उसकी शादी हो गई है और उसके हस्बैंड या ससुराल जो है नौज़बिल्ला उसके ऊपर जुल्म कर रहे हैं और उसको तकलीफ़ दे रहे हैं और गैर इस्लामी माहौल है. अब ऐसे सिचुएशन में मैं आपको ये नहीं कहूँगी कि आप उसको एब्जॉर्ब करें, आप सब्र करें. नहीं, एस्केलेट द मैटर. अपने आप को फिजिकली अब्यूज़ या इंजर करने के बजाय, गुनाहों में मुब्तिला होने के बजाय, यू कैन रिपोर्ट टू योर पेरेंट्स, यू कैन रिपोर्ट टू द पीपल हु कैन हेल्प यू आउट. ठीक है, ये हो गया सिनेरियो वन. तो आप अपनी सिचुएशन, अगर कुछ ऐसी एक्सट्रीम जुल्म व सितम हो रहा है, ऑपरेशन ट्रांसग्रेशन हो रहा है, डेफिनेटली रिपोर्टेड. सिचुएशन नंबर टू, हालात बिल्कुल सेट हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सब नॉर्मल माहौल चल रहा है, एवरीथिंग इज़ ओके, एवरीथिंग इज़ गुड अल्हम्दुलिल्लाह. व्हेन योर पेरेंट इज़ आस्किंग, योर फादर एंड मदर आस्किंग, बेटा तू खुश है? बहुत खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह. इंट्रिकेट डिटेल्स नहीं देनी है. इस्लाम इज़ ऑलवेज एडवोकेटिंग बी मॉडरेट, तो मॉडरेशन के हिसाब से करना है काम. ज़्यादा बड़ा चढ़ा के भी नहीं और ज़्यादा एक्स्ट्रा भी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह यू कैन ऑलवेज सेटल डाउन. अपना एक सटल रिप्लाई आप दे सकते हो, सब कुछ ठीक है, बच्चे पढ़ रहे हैं, यस हस्बैंड इज़ फाइन, माशाल्लाह मैं खुश हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से सब खैरियत है. हो गया ये मामला. नंबर थर्ड, एक जहाँ पे हम लोग एक्स्ट्रा वर्ड टू वर्ड, इंसिडेंट टू इंसिडेंट, चैप्टर टू चैप्टर इन्फॉर्मेशन देते हैं ना कि इसने ये कहा, फिर उसने ये कहा, फिर मेरे ननंद ने ये कहा, फिर मेरी सास का ये हुआ, फिर मेरे हस्बैंड का फ़ोन आया, ये बहुत डेंजरस है. और इस चीज़ से मैं आप लोगों को आगाह कर रही हूँ क्योंकि इसके इतने रेपरकशंस हैं. एक तो ये कि आप जो है ना अपना घर अच्छी तरह से सेटल नहीं कर पाओगी क्योंकि यू आर ब्रेकिंग द लॉ, ब्रेकिंग द रूल. जहाँ पर आपके लिए हुक्म है कि आपने अपनी घर की, अपने हस्बैंड की इज्जत को मेनटेन करना है, आप उसको पामाल कर रही हो और आप बहुत सारे फितनाओं को अलाउ कर रही हो क्योंकि उनके माइंड्स में साइकोलॉजिकली आप उनको भी डिप्रेस कर रहे हो, उनको भी गुनाह में डाल रहे हो, वो भी कुछ नेगेटिव कमेंट्स मारेंगे और उनको भी नहीं अच्छा लगेगा. कई बार हम लोग का एटीट्यूड ये होता है कि हमारी माँ और बाप ने हमें डांटी दे दिया, हम एब्जॉर्ब कर लेते हैं, लेकिन अगर सास ससुर ने किया तो हम बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं. हमारे भाई बहनों की सारी खुराफात को हम बर्दाश्त करते हैं लेकिन हमारे हस्बैंड के भाई बहन ने अगर कुछ किया तो हम एकदम सडनली टची हो जाते हैं. दिस इज नॉट द वे टू लीड अ लाइफ. आप लोगों को अपने घर अगर बचाना है और एक समझदारी और हिकमत से चलना है तो दिस इज व्हाट इस्लाम सेज, हाउ टू मेंटेन द बैलेंस. तो वर्ड टू वर्ड इंफॉर्मेशन देने की जरूरत नहीं, लेकिन यस मैंने आपको ये तीन डिफरेंट सिनेरियो बताए. जो मिडिल वाला था ना कि आप मेंटेन करती हो, खुश जो है माहौल बता दें, कन्वे कर दें, अल्हम्दुलिल्लाह एवरीथिंग इज ओके. आपकी पर्सनल लाइफ में थोड़ी बहुत हस्बैंड के साथ कुछ आपकी आर्ग्यूमेंट हो गई, वो रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि शाम को यू विल अगेन सेटल इट डाउन. कहीं ना कहीं जाके आप दोनों फिर से इकट्ठे हो जाएंगे. लेकिन अगर आपने ये वर्ड टू वर्ड जो लाइव रिले होता है ना, गौर से देखिए ये आदमी बड़ा मुझ पे जुल्म कर रहा है, वो उन लोगों को बहुत चुभेगा. वो मीडिया कवरेज वर्ड टू वर्ड देने की जरूरत नहीं है, उससे बचे. आई होप दैट आंसर्स योर क्वेश्चन या शबाना. जी,
नहीं तो उनकी शबाना उनकी आपको शबाना उनकी आपको जो है ना उनकी आपको ये हैबिट बदलनी है, इसीलिए मैंने ये टॉपिक रेस किया क्योंकि मुझे पता है, मुझे ये पता है पेरेंट्स कुछ कुछ मदर्स खुद खुद की इन्फॉर्मेशन लेती हैं, लेकिन अगर आपने उनको, मैं आपको बताती हूँ मैंने जो फॉर्मूला आजमाया, सुभान अल्लाह, इन एवरी फोन कॉल विद माय फैमिली मेंबर आई वांट टू एडवोकेट देम अबाउट दीन. यू टॉक अबाउट हदीस, यू टॉक अबाउट कुरान, यू टॉक अबाउट व्हाट यू लर्नड इन अ लेक्चर. आप अगर उनके साथ ये दीन का मामला शुरू करेंगे ना तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह यू विल सी कि बहुत सारी ये प्रॉब्लम्स का हल ऑटोमेटिकली उधर आ जाएगा. आप उनके साथ उनको जब आप टीच करने लगेंगे, लिटरली आई एम टेलिंग यू, यू आर गोइंग टू एजुकेट एंड क्रिएट अवेयरनेस अमंग देम. आप उनकी इस्लामिक टीचर बन जाओगी ना जब, तब इंशाल्लाह आप देखोगी कि मामला कैसे सेटल होता है और फिर धीरे धीरे आपके थ्रू बेदनिल्ला उनकी इस्लाह होगी. क्योंकि अगर आप उनको नहीं सुधारते, यानी ये मेरे हिसाब से एज अ चाइल्ड व्हाट कैन यू गिव बैक टू योर पेरेंट्स, यू कैन करेक्ट देयर बिलीफ, यू कैन करेक्ट देयर रिलीजन एंड रिलीजियस अफेयर्स, यू कैन रेक्टिफाई देयर वर्ल्डली अफेयर्स इन अ वेरी ब्यूटिफुल मैनर. आप उनको अच्छे से दीन सिखाएं, उनको कुरान की तरफ लाएं, उनको हमारा दीन कितना ब्यूटीफुल है और क्या बिदात और शिर्क में नौजबिल्ला हम मुब्तिला थे उसके बारे में आगाह करें. ये सब चीज़ जो है ना बेस से शुरू होनी है. तो आप स्टार्ट करें रादर देन गॉसिपिंग एंड टॉकिंग एंड गॉसिपिंग एंड टॉकिंग एंड गिविंग इन्फॉर्मेशन, डाउनलोडिंग इन्फॉर्मेशन, अपलोडिंग इन्फॉर्मेशन, अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन, इररिलेवेंट इन्फॉर्मेशन. आप ये स्टार्ट करें, ये स्टार्ट करें एंड इंशाल्लाह यू विल सी के आप देखेंगे कि कितना फर्क पड़ता है. ओके, आई हैव अ क्वेश्चन यार. अगर एक औरत जस्ट सिस्टर से ही अपनी लाइफ डिस्कस करती है, क्या वो सही करती है? क्योंकि वो अपनी फैमिली में किसी से नहीं करती बात, जस्ट अपनी सिस्टर के अलावा. ये जो मैंने डिस्कस किया है ना, ये सिस्टर मदर सब पे लागू है. कितनी इन्फॉर्मेशन आप देते हैं, अभी मेरे पास काफ़ी सारे किस्से आते हैं काउंसलिंग वाले और रूहानी इश्यूज वाले. आई मीन आई फील बैड टू स्टेट दैट, लेकिन नज़र हसद का किस्सा जो है ना, वो सिबलिंग्स एक दूसरे के ऊपर कर रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर हसद हो रही है. उसका हस्बैंड उसको उस तरीके से प्रोवाइड नहीं कर रहा जैसा कि उसकी बहन को कर रहा है. आप खुशी के मारे अपनी बहन को बता रही हैं, बहुत खुश होके, वो उधर उसके दिल में डिप्रेशन आ रहा है. कहीं ना कहीं आपने उसके दिल में एक हसद का सीड बो दिया. व्हाई डू यू वांट टू किल योर सेल्फ एंड योर हैप्पीनेस एंड व्हाई यू वांट टू गिव डिस्ट्रेस टू योर सिस्टर्स एंड योर ब्रदर्स? इसीलिए मैं कह रही हूँ ये जो बीच का रास्ता है ना, अल्हम्दुलिल्लाह, ना ज्यादा एग्जैजरेट करें, ना ज्यादा दुख दर्द बयान करें, ना ज्यादा इन्फॉर्मेशन अपलोडिंग डाउनलोडिंग करें. अल्लाह से दुआ करें और सब लोगों को, अपने फैमिली मेंबर को ना, आप कोशिश करें कि उनको आप कहीं ना कहीं जाके दीन के तरफ माइल करें, उनको तालीम दें, उनको बताएं मैंने आज ये क्लास में सीखा, ये डिस्कस हुआ, ऐसा हुआ, वैसा हुआ. कुरान की बात करें, हदीस की बात करें, तो जो बीच में शैतान फितना करने के लिए बैठा होता है ना, वो गायब हो जाए. एंड देन टॉक टू देम, उनकी कंटिन्यूस उन लोगों को कुरान स्टडीज से ज्वाइन कर दें, क्योंकि ये आपके तरफ से एक बेहतरीन, बोलते ना, रिटर्न गिफ्ट होगा फॉर योर पेरेंट्स, फॉर योर फैमिली. डू दैट, क्योंकि जब आप अपनी इस्लाह कर रहे हो और आपकी फैमिली भी सेम पेज पर है, देन दिस काइंड ऑफ मैटर्स डजंट हैपन. आपकी कन्वर्सेशन ओनली इस्लाम की तरफ ही रोटेट हो रही होती है एंड उनके अंदर भी अल्लाह ताला वो ऐसी हिदायत डाल देते हैं कि वो आपके ज़्यादा करो देंगे नहीं. उन्हें पता है, यस माय डॉटर विल मैनेज, अल्हम्दुलिल्लाह, शी विल डू इट. और वो घर जोड़ने की बात करेंगे, घर तोड़ने की बात नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें तो स्पेशल शैतान शयातीन मौजूद हैं इस काम के लिए. तो आप, यू आर पुटिंग fuel to the fire with all this extra talking. और मैं कहती हूँ extra talking का time कहाँ है? जब मैं आपसे पूछूँ कि आपने ये अस्कार किया, नहीं मैं busy थी, लेकिन वो phone call के लिए आपके पास time मिल जाता है, तो वो phone call का time को cut करें, अस्तगफार और अस्कार की तरफ आ जाएं, तो आपकी दुनिया आखिरा सब बेदनिल्ला सॉल्व हो जाएगी. राइट हो? आई होप वी आर क्लियर. ऑल राइट. Umar did not appoint any of his relatives as governors. Umar radhiyallahu anhu was keen to keep away from appointing governorship to any of his relatives, despite the fact that some of them were qualified and had come to Islam early on, such as his paternal cousin Sa'id bin Zaid and his son Abdullah bin Umar. One of his companions heard him complaining about a problem with the people of Kufa and their governor. When Umar radhiyallahu anhu said, "Would that I could find a strong, trustworthy Muslim man to make governor over them," the man said, "By Allah, I will tell you of one such, Abdullah bin Umar." Umar said, "May Allah kill you. By Allah, you did not say that for the sake of Allah." And he used to say,
whoever makes governor a man because of friendship or blood ties and for no other reason has betrayed Allah and his messenger. Kitne fair the apne dealing mein. Umar Radhilanu ki ek policy thi ki wo governor yani ek important position us pe apne relatives ko employ nahi karte the. हालांकि हमने देखा पिछले चैप्टर्स में कि कोई अगर डिजर्विंग है, कैपेबल है, स्किल सेट है तो हत्ता के नॉन मुस्लिम हो तो उसको वो एम्प्लॉय करने के लिए राजी होते थे. लेकिन अपनी फैमिली के भले वो डिजर्विंग हो, जैसे उनके खुद ही ददियाल के साइड के जो कजिन थे सईद बिन जईद और उनके बेटे अब्दुल्ला बिन उमर बहुत टैलेंटेड थे, स्किल वाले थे, लेकिन वो उनको अपॉइंट नहीं करते थे रिलेटिव्स को. और वन ऑफ हिज कंपेनियंस ने कंप्लेन किया कि वो लोग कुफा के जो लोग थे और उनके गवर्नर थे उनसे उनको तकलीफ हो रही थी. तो उमर रदिल्लाहु को सजेस्ट किया गया कि ये अब्दुल्ला बिन, मतलब उमर रदिल्लाहु इज सेइंग कि मैं वेट कर रहा हूँ कि कोई स्ट्रांग, कोई भरोसेमंद मुस्लिम मिले जिसको मैं गवर्नर के तौर पे उधर भेजूँ. तो किसी ने सजेस्ट किया कि ऐसा एक बंदा है, उसका नाम अब्दुल्ला बिन उमर है, यानी उन्हीं के कज़िन के बारे में, कज़िन के बेटे के बारे में बात की. तो उमर रदिल्लाहु जो है वो थोड़े से वो हो गए, अपसेट हो गए एंड कह रहे हैं, उसको कहने लगे, उनके एक्सप्रेशंस हैं, ये ट्रांसलिटरेशन में, बट डोंट टेक इट लिटरली. हाँ, मे अल्लाह किल यू, बाय अल्लाह यू डिड नॉट से दैट फॉर द सेक ऑफ अल्लाह. वो कहते हैं कि आपने ये अल्लाह की खातिर नहीं बोला. उनकी पॉलिसी ये थी कि जो भी गवर्नर बनता है फैमिली टाइज के वजह से या फ्रेंडशिप के वजह से या किसी और रीज़न के वजह से, तो वो जो है उसने अल्लाह और अल्लाह के नबी को बिट्रे किया, यानी उनको, उनके साथ धोखेबाजी की. तो ये उनकी पॉलिसी थी टू बी ऑन द सेफ. लाइक हम देखते हैं ना कि हर एक आदमी जो, हर एक लीडर या हर एक चेयरमैन या प्रेसिडेंट होता है उसकी एक पॉलिसीज होती है. तो ये उनकी पॉलिसी थी कि कहीं पर भी एक नुक्ते बराबर भी फर्क ना आ जाए. हत्ता कि वो डिजर्व करते हैं, टैलेंटेड है उनके कजिन, कजिन के बेटे, मगर वो ये चांस नहीं देना चाहते कि कहीं पर भी कोई लोग समझे कि ये अपनी फैमिली रिलेशन को उनके वजह से वास्ते से आ गए हैं. वास्ता वॉज नेवर देयर फॉर हिम. And that is how we see how fair, हालांकि अपनी फैमिली को सफर करवा रहे हैं, बट ही इज फेयर, क्योंकि उनको वो एक नुकता भी नहीं चाहिए था कि कोई कहे कि ये अपनी फैमिली रिलेशन की वजह से. The world was unable to seduce him. The beauties and seductions of this world were unable to seduce Umar radhiyallahu anhu. Camels laden with gold, silver, and jewels would be brought to Medina, and Umar would distribute them among the people on the spot. Even after distributing such treasures, Umar would offer prayer in his old and patched clothes. He was the leader who led the destruction of the Hercules Empire. In spite of these achievements, even hard bread was not available for him to eat at times. Dunya jo hai na, dunya unko seduce nahi karti thi, unko attract nahi kar pati thi. Daulat, shohrat, might, fame, power, jewels, kuch bhi cheez. Yani unke paas कैमल्स आते थे, ऊंट आते थे गोल्ड, सिल्वर और ज्वेल से लदे हुए, और वो ऑन द स्पॉट लोगों में बांट देते थे. और बांटने के बाद वो अपने पुराने और पेवंद लगे हुए कपड़ों में सली कर रहे हैं, अपनी सलाह कायम कर रहे हैं. वो ऐसे लीडर थे जिन्होंने हरक्युलिस की बड़ी बड़ी एम्पायर्स को नॉकडाउन किया था, लेकिन ना तो कोई अचीवमेंट, ना तो किसी चीज़ का घमंड, ना तकब्बर, ना हसरत, ना डिज़ायर, किसी चीज़ की उनके अंदर कोई चाह या ग्रीड नहीं थी. और कभी कभार हार्ड ब्रेड भी उनके लिए अवेलेबल नहीं होता था. हम लोग बिना कुछ चीज़ अचीव किए, बिना कुछ किसी पोजीशन पे हुए, हम लोग अपने आप को कितनी बड़ी तोप समझते हैं, कितनी बड़ी चीज़ समझते हैं. हमारे इज्जत के या शान के ख़िलाफ़ होता है कि हम कोई ड्रेस दोबारा से किसी पार्टी में रिपीट करें. हमें हर बार अपने आप को लेटेस्ट ब्रांड के कपड़ों में रखना हमें पसंद है. हमें सब बेस्ट चीज़ें चाहिए दुनिया की. हमें ज़रा सी भी, हमारी कहते हैं ना कि कोशिश ये होती है कि हम हर बार हर लोगों के साथ कंपटीशन में हैं और हम ज़रा भी नीचे नज़र नहीं आने चाहिए. हमारी ऐसी सोच क्यों है? वाई आर वी सो मच इन टू वर्ल्ड? हमें क्यों ऐसा लगता है कि हमारा हिसाब किताब नहीं होगा? और हमें ऐसा क्यों लगता है कि जन्नत तो हमारी पक्की है? I don't know why, but we are in that trance. Umar avoided borrowing from the public treasury. When Umar radhiyallahu anhu was in need of money, he would take a loan from the public treasury while apologizing for doing so and promising to repay it when he received his salary, which he would do.
उमर अदेलानु को कभी पैसों की जरूरत पड़ती थी? देखें, ये लोग नॉर्मल ह्यूमन बींग्स थे, इनकी भी जिंदगियां चलती थी, इनके भी उतार चढ़ाव आते थे, खर्चे अखराजात होते थे। कभी ऐसी जरूरत पड़ती थी उनको पैसों की, तो वो क्या करते थे, वो पब्लिक ट्रेजरी से लोन लेते थे, फिर माफ़ी मांगते थे कि उन्होंने ऐसा उन पर ज़रूरत आई और उन्होंने उससे लोन लिया, और फिर प्रॉमिस भी करते थे रिपे करने का जब उनकी सैलरी आ जाए, और वो रिपे भी कर देते थे। वंस अ ट्रेड कैरावान वॉज गोइंग टू सीरिया, सो उमर अदेलानु रिक्वेस्टेड अब्दुलरहमान बिन औफ टू लेंड हिम 4,000 दिरहम्स, प्रॉमिसिंग हिम टू रिटर्न द मनी ऑन रिसीविंग हिज सैलरी। एक बार एक ट्रेड कैरावान जा रहा था सीरिया में, तो उमर अदेलानु ने अब्दुलरहमान बिन औफ को से तकाजा किया 4,000 दिरहम का, और प्रॉमिस किया कि उनको सैलरी मिलते ही वो रिटर्न करेंगे। अब्दुलरहमान सेड टू हिम, व्हाई डोंट यू टेक इट फ्रॉम द पब्लिक ट्रेजरी। उमर अदेलानु फेल्ट हर्ट बाय हिज सजेशन एंड रिप्लाई, If I die before the trade caravan returns or before receiving my salary, then who will repay on my behalf on the day of resurrection? Rather than take a loan from the public treasury, I would take a loan from a strong person who can receive payment of it from my hires. जब उन्होंने इनसे तकाजा किया, तो अब्दुल रहमान ने उनको कहा कि आप suggest किया rather कि आप public treasury से क्यों नहीं लेते? तो उमर अदेलानु थोड़ा हर्ट हो गए उनके सजेशन से। उनको कहते हैं कि अगर मेरी मौत हो गई, ये ट्रेड कारमा आने से पहले अगर मेरी मौत हो गई और मेरे सैलरी रिसीव करने से अगर मेरी मौत हो गई, तो कौन इसको पे करेगा यौमुल आखरा के दिन? वो कहते हैं इससे अच्छा ये नहीं कि मैं तुमसे लोन लूँ, स्ट्रॉन्ग पर्सन से, जो कि रीपेमेंट जो है ना वो वसूल कर लेंगे मेरे, जो मेरी वसीयत को, जो जिसे हम कहते हैं ना लीगल हायर्स, जो उनकी विरासत के लोग होंगे उनसे वो पूरी तरह से वसूल कर लेंगे। कहते हैं ये मेरे लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। व्हाट उमर अदेलानु फियर्ड इज एग्जैक्टली व्हाट हैपेंड एट द टाइम ऑफ हिज डेथ, ही हैड अ लॉट ऑफ डेथ दैट ही ओड। अब उनको इस चीज़ की फिक्र थी, टेंशन था कि ही शुड बी लोन फ्री एंड डेट फ्री, लेकिन जब उनकी उनका टाइम आया तब उनके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्ज था। He didn't neglect this important matter even during that time. He called his eldest son Abdullah bin Umar and dictated to him his will and stipulated that if the wealth of his household was sufficient to cover this debt, then it was well and good. Otherwise, he should ask Banu Adi to help repay the debt. अब कोई और फिकर नहीं, उनको ये फिकर थी कि ये कर्जों का क्या होगा। तो उन्होंने ये important matter को immediately अपने बड़े बेटे अब्दुल्ला बिन उमर के साथ discuss किया और उसको advise किया कि किसका कहाँ पर कर्जा रहता है और कैसे उसको अदा करना। उसको अपनी विल यानी वसीयत डिक्टेट की और कहा कि हाउस होल्ड का जो अगर उनके पास माल मौजूद है उससे अगर वो सफिशिएंट है तो कवर करें, और अगर ना हो तो बनू आदि से हेल्प ले रिपे करने के लिए। इफ़ देयर असिस्टेंस डज नॉट हेल्प कवर दिस डेट, देन ही शुड आस्क द कुरैश। बनू आदि से अगर नहीं हो पाया तो कुरैश से मदद ले। Do not go to any other people besides this. ये दो के तीन जो है सोल्यूशन, एक तो हाउस होल्ड में जो अवेलेबल है वो, दूसरा बनू आदि, तीसरा कुरैश। अगर ये तीन से हो जाए तो ठीक है, किसी और के पास नहीं जाना। अब्दुलरहमान बिन औफ वॉज प्रेजेंट ड्यूरिंग दिस टाइम, सो ही सजेस्टेड यू शुड रिपे योर डेट फ्रॉम द पब्लिक ट्रेजरी एंड देन रिपे द पब्लिक ट्रेजरी फ्रॉम योर वेल्थ। उमर अदेलानु डिड नॉट एक्सेप्ट दिस सजेस्ट एंड इंस्टेड आस्क्ड हिज सन अब्दुल्ला टू एक्सेप्ट द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द डेट विच अब्दुल्ला डिड। उधर भी अब्दुलरहमान बिन औफ ने सजेस्ट किया कि आप ये ट्रेजरी से, पब्लिक ट्रेजरी से मामला कर लीजिए, लोन ले लीजिए और क्लियर करें, लेकिन उमर अदेलानु इंसिस्टेड कि नहीं, जो उन्होंने सोल्यूशन और सजेशन दिए हैं और अब्दुल्ला वो फॉलो करना चाहिए, एंड अब्दुल्ला ही टुक द रिस्पॉन्सिबिलिटी और उसने उसे अदा भी किया। व्हेन अबू लुलू फिरोज अटैक्ड उमर अदेलानु एंड द लैटर वॉज मार्टर्ड, अब्दुल्ला बिन उमर टुक मेनी पीपल एज विटनेसेस फॉर हिज फादर्स डेथ एंड आफ्टरवर्ड्स ही बरीड हिम विद इन अ वीक। Abdullah handed over all the wealth of Umar's household to Uthman for repayment of Umar's debt. For this purpose, Abdullah had sold one of Umar's houses, which was known for a long time as Darul Qada, the house sold for the repayment of debt. It was a great honor for Umar Adilano and a proof for his honesty that when he died, he was in debt, which was repaid properly after his death. ये भी किस्सा इंशाल्लाह हम लोग आगे पढ़ेंगे, जिससे उनके ऊपर अटैक किया था अबू लुलू फिरोज ने और उमर अदेलानु जो है वो शहीद हुए, एंड अब्दुल्ला बिन उमर ने फिर प्रॉपरली लोगों को एज ए विटनेस बताया अपने फादर की डेथ की, और उनकी बुरियल हो गई, उनके तदफीन हो गया, और एक हफ्ते के अंदर अब्दुल्ला ने पूरी उनकी वेल्थ जो थी उमर हाउस होल्ड की वो उस्मान
रदिलानू को हैंड ओवर किया रिपेमेंट के लिए उमर रदिलानू के कर्जे का, और एक घर भी था जो उमर रदिलानू का घर था उसको भी सेल किया। वो घर जो है बहुत टाइम तक दारुल कज़ा के नाम से जाना जाता था, क्योंकि जो कर्ज था उसको अदा करने में वो घर बेचा गया था। और इट इज़ अ ग्रेट ऑनर, आप देखिए उनकी सादगी, उनकी ह्यूमिलिटी, उनकी हम्बलनेस, के खलीफा ऑफ द टाइम, वन ऑफ द रिचेस्ट पीरियड ऑफ मुस्लिम इस्लामिक नेशन के टाइम, और वो खलीफा की हालत क्या थी कि वो उस पर कर्ज था व्हेन ही डाइड, और जिस तरीके से उन्होंने अपनी हयाती में उसका इंतज़ाम कर दिया था, एंड सुभान अल्लाह जो उनके बेटे हैं उसने भी बखूबी इस चीज़ को अच्छी तरह से अदा किया। तो ये दिखाता है कि ये कितने सादे, कितने हम्बल, कितने ऑनेस्ट, कितने फेथफुल, कितने रिस्पॉन्सिबल थे कि अपने मरने से पहले अपना अकाउंट क्लियर करवा दिया, एंड माशाल्लाह मरने के बाद उनका पूरा कर्ज सही तरीके से अदा भी हो गया। सुभान अल्लाह, बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए, जस्ट लुक इनटू योर अकाउंट्स, कहीं पर कोई आपका कर्जा तो नहीं रहता, आप किसी को कुछ देना लेना तो नहीं रहता, लोन कोई क्रेडिट कोई पैसा लेन देन में रहता है बाकी है, कोई आपसे एक्सपेक्ट तो नहीं कर रहा कि आपको उसने किसी वक्त में आपका कोई बिल पे किया है, एंड यू हैव टू पे दैट पर्सन बैक, गो बैक इन योर मेमोरी लेन एंड चेक इट, और अभी ही उसको अदा कर दें जल्द से। और ऐसा नहीं है कि आगे ज़िंदगी में वी विल बी सेल्फ सफिशियंट, अल्लाह ना करे नौज़ बिल्ला कभी लोन लेने की बारी आती है, राइट इट डाउन, हैव विटनेसेस, तरीके से करें और टाइम पर अदा कर लें। और अगर आप किसी को लोन देते हैं, अगर वो दे सकता है तो अच्छी बात है, नहीं दे सकता तो मोहलत बढ़ा दें, और फिर उसके बाद अगर आपके हाल चाल ठीक हैं और वो अमाउंट इज़ इनसिग्निफिकेंट तो उसको अल्लाह की खातिर भूल जाएँ। ये सारे स्टेप्स हमें करने पड़ेंगे इमीजिएटली, अपनी लाइफ का खुद असेसमेंट एंड अकाउंटेबिलिटी एंड बैलेंस शीट निकालनी पड़ेगी फाइनेंसिस की। So if there is any question, you can ask now. If not, then we'll be closing. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khairan katheeran. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa yakum girls, wa yakum. Take care, inshallah kal hoti mulaqat. Okay.